हेलो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है। प्लीज़ सब्सक्राइब करें द होम मेकर चैनल को। हेलो दोस्तों, आज मैं इम्यूनिटी बूस्टिंग काढ़े की रेसिपी लाई हूँ। इसमें मैंने बहुत सारे आयुर्वेदिक हर्ब्स एंड स्पाइसेस यूज़ किए हैं जो आपकी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाएगा। उसमें इसमें काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट्स एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं जो आपको कफ एंड कोल्ड में भी राहत देगा। ये आपकी बॉडी को वार्म करेगा और आपको अगर सोर थ्रोट या कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम है तो उसमें भी सहायता करेगा। तो लेट्स सी इंग्रेडिएंट्स। इसमें मैंने 2 कप पानी लिया है और आधा कप गुड़, आप चाहें तो हनी का भी उपयोग कर सकते हैं। और 1 बड़ा चम्मच मैंने जिंजर का जूस यूज़ किया है, आप चाहें तो जिंजर ग्रेट करके भी ले सकते हैं। 4 से 5 बड़ी इलायची को क्रश करके भी लेना है और 1/4 छोटी चम्मच अजवाइन ली है, आधा छोटी चम्मच टर्मरिक पाउडर लिया है, आप फ्रेश हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं। 1/4 टीस्पून सौंफ ली है और 4 से 5 लौंग लिया है और मैंने फ्रेशली ग्राइंड करके पेपर भी लिया है। इससे आपका जो टर्मरिक है वो बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब होगा। आपके पास अगर फ्रेश तुलसी लीव्स हैं तो वो भी उपयोग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये तुलसी के ड्रॉप्स यूज़ किए हैं। काढ़ा बनने के बाद हम ये ड्रॉप्स डालेंगे। तो चलिए काढ़ा बनाते हैं। उसके लिए सबसे पहले 2 कप पानी एक पैन में बॉईल करने रख देंगे। फिर उसमें मैंने जिंजर का जूस भी डाला है और सारे स्पाइसेस अजवाइन, सौंफ, हल्दी और लौंग डाल दिया है और इसमें गुड़ भी हम डाल देंगे। अगर आप हनी का उपयोग कर रहे हैं तो वो हम लास्ट में डाल सकते हैं। और फिर मैंने ब्लैक पेपर क्रश करके भी डाल दिया है। इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे 15 से 20 मिनट, जब तक हमारा काढ़ा आधा ना हो जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं 15 से 20 मिनट बाद मेरा गाढ़ा हो गया है काढ़ा और ऑलमोस्ट हाफ बचा है, तो इसको हम स्ट्रेन आउट कर लेंगे। ये काढ़ा आपको दिन में 2 से 3 बार लेना है। आप इसको जब भी लें तो हल्का सा वार्म करके लें, तो आपके गले को राहत मिलेगी और आपकी इम्यूनिटी इंक्रीज़ होगी। फिर उसमें मैंने तुलसी ड्रॉप्स डाल दिए हैं। आप अगर फ्रेश तुलसी यूज़ कर रहे हैं तो आप काढ़े को बॉईल करते हुए ही यूज़ कर सकते हैं। और फिर इसको आप 2 से 3 बार दिन में ले सकते हैं। बच्चों को भी 1 या 2 चम्मच दे सकते हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन। थैंक यू।